Hi guys, my name is Anuj Jindal. I'm a mentor for RBI Grade B examination. And today I have rank 11 of RBI Grade B 2018. His name is Abhishek Prasad. So what we're going to do is very specific for today. We are not going to ask him any questions. We are not going to inculcate in any kind of question answer session of any of those things. He is just going to provide you a strategy starting from before phase one, not phase one, before phase one. What do you do? How do you start? If you've already thought and decided that you're going to write RBI examination, what do you do today? That's what he's going to tell you. How do you start your preparation? How do you go about the entire journey of phase one, phase two, and interview? So he's going to discuss all those things, make it a lot more easier and a lot more simple for you guys who have decided to prepare for the examination but are still confused, or even if you're still preparing, you started preparing and you're doing something wrong, then the strategy given by him might help you out. So I leave the stage to you, Abhishek. All the very best. I hope you guys like it. Thank you, sir. Hello, everyone. My name is Abhishek Prasad. I've cleared RBI Grade B exam this year. I'll be taking you through my journey of the entire preparation of Grade B preparation. So this exam, I'll start with an analogy. Treat this exam like a war. So war mein kya hota hai? There are two factors. First is know your enemy. Second is train or practice. So abhi we'll treat this exam. I treated this exam like this. So know your enemy is basically, now our enemy in this case is RBI, because this is the exam which we need to crack. So know your enemy, how would you do it? बेसिक सिलेबस उठाओ, यू गेट द पॉइंट्स कि क्या क्या पूछ रहा है. एंड सिलेबस इज नॉट इनफ बिकॉज वी हैव सीन दिस ईयर लाइक इन मैनेजमेंट वो कंट्रोल सिस्टम्स वगैरह देयर वर सम क्वेश्चंस व्हिच वर नॉट इन द सिलेबस. सो फॉर दैट सिलेबस के साथ यू नीड टू लुक एट द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स. इससे क्या होता है, यू विल गेट अ कंप्लीट आइडिया कि वॉट they want, what the exam is asking about. Train or practice, so this is jo padhai karni hai, jo mocks dene hai, and everything else. So we'll start with phase one. Now we've seen the know your enemy part, syllabus and the previous year question papers. Now coming to the training and the practice part, so we'll start with phase one. Phase one mein char cheeze hoti hai, quant, lr, english and ga. तो अब इसमें अप्रोच कैसे किया जाए. सो पहली चीज तो है, बिफोर स्टार्टिंग गिव अ मॉक. मॉक इज वेरी इंपॉर्टेंट. मॉक से यू विल गेट टू नो वेर यू स्टैंड, व्हाट एरियाज यू नीड टू प्रैक्टिस, व्हाट एरियाज आर ऑलरेडी गुड विच इन विच यू डोंट नीड टू वेस्ट टाइम. तो पहले मॉक दो. मैंने जब मॉक दिया था तो मुझे आई रियलाइज कि क्वांट, एलआर, इंग्लिश are fairly good and I don't need to spend that much amount of time again in that. तो उसमें तो वो चीज़ थी, but there was still few areas because इसमें ऐसा होता है, there is a limited amount of time. 200 questions है, 120 minutes है, there is no way that you can solve सारे questions. So you'll have to leave. तो उसके लिए mocks are very important to get to know which questions to attempt and which questions to leave. तो जैसे coming to quant. क्वांट में आई रियलाइज वॉज जो डी आई है, समटाइम्स इट कैन बी रियली डिफिकल्ट. तो उसको पहले मत करो. इफ यू गेट स्टक यू विल वेस्ट अ लॉट ऑफ टाइम. सो फर्स्ट गो विद द बेसिक एरिथमेटिक थिंग्स, वो जल्दी जल्दी हो जाती हैं. एंड इफ से यू आर वीक इन क्वांट तो प्रैक्टिस करके हो जाता है. यू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग, यू कीप ऑन गिविंग मॉक्स, तो वो चीज़ हो जाएगी. एंड उन लोगों के लिए जिनको ऐसा लगता है कि क्वांट इज़ वेरी डिफिकल्ट एंड दे रियली स्ट्रगल, तो मेरा उसमें मानना है कि यू ट्राई टू चेंज दैट अप्रोच कि क्वांट डिफिकल्ट है. अब क्या होता है कि क्वांट जब आप करने बैठ रहे हो, प्रैक्टिस करने बैठ रहे हो, इफ़ यू फील ऑलरेडी कि इट इज़ डिफिकल्ट, देन आफ्टर वन और टू अटैम्प्ट जहाँ पर फिर तुम्हें लगेगा इट्स डिफिकल्ट, तुम छोड़ दोगे, यू विल गिव अप. सो आई से कि ये जो क्वांट का है ना, द बेसिक जो इसका फंडामेंटल स्ट्रक्चर, इट इज़ बेस्ड अराउंड 10th की मैथ्स तक. सो इफ़ यू ट्रीट इट लाइक कि ये है एक चीज़ जो भी इसका जो टॉपिक है वो 10th वाले बच्चे भी एक तरह से पढ़ रहे हैं,
मे बी आपका स्टार्टिंग उस टाइम पे नहीं ध्यान दिया होगा या कुछ हुआ होगा बिकॉज ऑफ विच इट इज वीक. तो अभी उस फोकस से अगर आप करोगे तब दैट माइंड सेट विल हेल्प यू टैकल कि जब ऐसे अटकने वाले हो कहीं पे तो वो नहीं होगा अरे यार ये इतना डिफिकल्ट है हर बार मैं अटक रहा हूँ. वो होगा कि फिर होगा कि यार ये 10th तक है मैं कर सकता हूँ. उस टाइम किसी वजह से नहीं हुआ, अभी मैं पढ़ लिया, इतनी सारी चीज़ें हैं, इतनी अंडर. आई गिव यू एन एग्जाम्पल. मेरे साथ क्या था, जैसे इंजीनियरिंग आई डिड इन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, जब मैं कर रहा था मुझे इतना डिफिकल्ट लगता था, मुझे लगता था पता नहीं कैसे तो किसी तरह से पास कर लो ये. बट अभी जैसे इंटरव्यूज़ के लिए जब मैंने किया कि थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ लूँ, तो अब जब पढ़ता हूँ मैं देर इज़ नो प्रेशर, आराम से फिर मैं वो पढ़ रहा हूँ. तो अब मुझे लगता है कि वो कितना आसान था, उस टाइम ध्यान दे दिया होता तो. तो मे बी इफ यू ट्राई दैट अप्रोच विद क्वांट तो दैट माइट हेल्प. कमिंग टू एलआर का तो ऐसा है कि 60 क्वेश्चंस होते हैं. अगर टाइम बहुत कम है, आई थिंक मैक्सिमम यू कैन गिव इज 45 मिनट्स या 50 मिनट्स अगर आपने बहुत जल्दी जल्दी बाकी सेक्शंस किए हैं. तो उसमें व्हाट आई फॉलोड वाज पजल्स को एंड में कर दो, बिकॉज इफ यू गेट स्टक इन पजल्स 5-10 मिनट पता ही नहीं चलेंगे एंड फिर वो पूरा टाइम वेस्ट हो जाएगा. तो फोकस एरियाज वो होने चाहिए जो वन लाइनर क्वेश्चंस होते हैं. कॉज इफेक्ट हो गया, इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट हो गया, इनपुट आउटपुट का हो गया. इसमें मे बी सम पीपल विल स्ट्रगल कि इनपुट आउटपुट डिफिकल्ट लग सकता है, उसके क्वेश्चंस होते हैं. बट डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस हो गए, नॉर्थ साउथ जा रहा है, सिलोलॉजिज्म्स, ब्लड रिलेशन के जो क्वेश्चंस होते हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस आप पहले अटेम्प्ट करो. तो मैं तो पहले यही सब कर देता था, फिर मुझे लगता था टाइम है, देन आई विल गो टू पजल्स. एंड पजल्स में भी वो चीज़ है कि यू हैव टू सी कि क्या है, 2 वेरिएबल है, 3 वेरिएबल है, 4 वेरिएबल है. तो मेरा अप्रोच क्या रहता था, एंड दिस थिंग आई लर्न वाइल टेकिंग मॉक्स. तो अभी जैसे मॉक्स दे रहा हूँ, ये क्वेश्चन आ रहे हैं, बीच में पजल भी आ गई, तो उसमें मैं ऐसे नहीं करता था स्किप. मैं पजल का वो पहला बड़ा पैराग्राफ होता है वो पढ़ लो. यू विल गेट टू नो हाउ मेनी वेरिएबल्स आर देयर. इफ लेट्स से 4 or 5 वेरिएबल्स हैं, तुम वो लिख लो कि द क्वेश्चन नंबर इज स्टार्टिंग फ्रॉम ये, इट हैज़ गॉट 4 वेरिएबल्स. तो बाई द टाइम यू फिनिश ये जो फोकस एरियाज हैं, यू हैव ऑलरेडी रेड पजल्स कौन से सब. तो फिर जो फाइनल जो पजल्स पे आओगे, यू चूज द पजल विच इज ऑफ द लीस्ट नंबर ऑफ वेरिएबल्स. 3 वाला कोई है तो उठा लो. एंड पजल्स करते हुए भी ना यू विल हैव डिफरेंट कम्फर्ट लेवल्स. अलग अलग टाइप के पजल्स होते हैं. एक होता है अरेंजमेंट का, लीनियर अरेंजमेंट होता है. एक होता है यू हैव दैट दिस थिंग फ्लोर सिस्टम इज देयर, देन देयर इज सर्कल अरेंजमेंट्स. तो उसमें भी समथिंग विल क्लिक विद यू, समथिंग विल नॉट. तो उसमें भी अगर पता चल गया कि लेट्स से मुझे सर्कल वाला बहुत ईजी लगता था, तो आई विल ट्राई एंड फाइंड दैट एंड डू दैट पजल जब वो पजल्स का टाइम आएगा इसके बाद. तो ये सारी चीज़ें जो हैं यू लर्न वाइल डूइंग मॉक्स. तो ये हो गया. इंग्लिश में तो ऐसा था कि मुझे ये सबसे डिफिकल्ट लगता था, पैरा जंबल, क्योंकि इट टेक्स टाइम एंड उसमें गलत होने की चांसेस भी ज़्यादा हैं. तो आई यूज टू लीव इट मोस्ट ऑफ द टाइम्स. या तो टाइम बच गया तो मैं करता था, बट उसमें भी मैं ये करता था कि टाइम बच गया तो इंग्लिश में ऑलरेडी आई हैव डन अराउंड 20-25 क्वेश्चन. तो इसकी जगह लेट्स से कि जो थोड़ा वीक सेक्शन है आप उसको फोकस कर सकते हो कि ठीक है ना, ये 4 क्वेश्चन गए और ये डिफिकल्ट भी है, तो यू गो टू क्वांट, 1-2 क्वेश्चन सॉल्व हो गए इफ आर ऑन द बॉर्डर लाइन. या कोई और एलआर में लग रहा है कि यू कैन डू इसके पैरा जंबल की जगह यू कैन डू सम पजल, तो वो यू कैन ट्राई. देन ये कमिंग टू जनरल अवेयरनेस. जनरल अवेयरनेस में माई सोर्स, प्राइमरी सोर्स वॉज GK टुडे, एंड उसमें भी क्विज. करंट अफेयर्स में पढ़ता था बट बहुत कम, क्विजेस पे ही मैंने फोकस किया है. एंड सप्लीमेंटेड बाई बैंकर्स अड्डा और क्लाउड अफेयर्स का, ये लास्ट के 1-2 महीने के ही किए थे इनके. बाकी फॉर GK टुडे मैंने जैन से शुरू किया था, जैन टिल जब तक एग्ज़ाम हुआ था अपना अगस्त में. तो उसमें मैं तो क्या करता था, वो PDF रहती थी, आई यूज़ टू मतलब ओपन द PDF ऑन अ कंप्यूटर एंड आंसर्स, क्वेश्चन आंसर्स. उसमें भी यू हैव टू स्टडी स्मार्ट, ऐसे नहीं है कि वो 200-250 क्वेश्चन हैं तो सारे क्वेश्चन पढ़ लो. तो उसमें भी यू हैव टू सी, जैसे मुझे ऐसा लगता था कि पर्सन इन न्यूज़ वाले जो कुछ क्वेश्चन हैं, इफ़ दे आर आस्किंग कि हु इज़ द प्राइम मिनिस्टर और वो किसी नई कंट्री का, दैट इज़ रेलेवेंट. एक वो क्वेश्चन आता था कि सो एंड सो डाइड एंड ही वॉज फ्रॉम दिस इंडस्ट्री, वो तो वो मुझे ऐसा लगता था ये ना तो मुझसे याद होगा ना कुछ इसमें वैल्यू है. सो आई यूज़ टू लीव दोज टाइप ऑफ क्वेश्चन. तो उसमें तो था, फिर मैं क्वेश्चन को हाईलाइट करता था, क्वेश्चन का एक कीवर्ड हाईलाइट कर लिया, आंसर हाईलाइट कर लिया. तो एट द एंड ऑफ द डे आई हैड अ PDF 1 महीने का जिसमें आई ऑलरेडी हैव हाईलाइटेड दीज थिंग्स. बाद में रिवाइज करने के टाइम पे क्या करो, उसको मोबाइल में ले लो, ठक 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 पेजेस रिवाइज करो वो कीवर्ड्स के साथ. सो
सो दैट रियली हेल्प मी. तो ये हो गया जनरल अवेयरनेस का पार्ट हो गया. और इसमें वही है जैसे मेरा जो एक माई मेन एम वॉज, मतलब जो एग्जाम्स में जब घुसता हूँ मैं एंड फाइल प्रिपेयरिंग ऑल्सो, इट वॉज कि आई हैव टू मैक्सिमाइज माई स्कोर. तो मैक्सिमाइज योर स्कोर करना है, दैट इज़ योर प्राइमरी एम. तो अब इसमें जीके में जैसे क्वेश्चन हैं 80 क्वेश्चन हैं, यू नो अराउंड 60 क्वेश्चन. तो अभी क्या है, 60 क्वेश्चन करके छोड़ दोगे, बाकी 20 का क्या करोगे, वो सारी चीज़ें हैं. तो उसके लिए आई हैव अनदर वीडियो इन विच आई हैव टॉक्ड विद अनुज सर, उसमें मैंने थोड़ा सा हाईलाइट किया है, वही मैं दोबारा बताता हूँ उसमें. कि बेसिकली क्या होता है कि 20 क्वेश्चन है एंड 1/4 है नेगेटिव. तो अब क्या है, गलती से लेट्स से कि तुम 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो, 10 क्वेश्चन में से तुम्हारे 2 सही होते हैं, 8 गलत होते हैं, यू आर एट 0 लेवल. जो बंदा पढ़ के आया था सिर्फ 60 क्वेश्चन कर रहा था, वो भी उतने पे ही है, तुमने ये रिस्क लिया एंड स्टिल यू आर एट द सेम लेवल. बट लेट्स से कि वो 2 की जगह 3 हो गए सही, 2 की जगह 3 सही होते ही यू विल हैव दैट एडवांटेज, तुम्हारे नंबर एक्स्ट्रा हो गए. एंड इसके लिए ये ऐसा नहीं कि सिर्फ तुक्के मार दिए और हो गया. तो उसमें से यू कैन एनालाइज कि ऑप्शन से कुछ आइडिया लग रहा है, कुछ ऑप्शन से आइडिया लग रहा है, या कहीं पे एक और क्वेश्चन उस टाइप का आया था उससे यू कैन एनालाइज उस. तो ये सारी चीज़ें भी ना, मतलब आई हैव लर्न ऑल दिस थ्रू मॉक्स. मॉक्स ही दिए, उसी से आइडिया लगा, ओके हाँ अच्छा ये इस ऐसे क्वेश्चन में ये चीज़ें यूज़ होती हैं, इसमें वो ये एक पर्टिकुलर थिंग कर सकते हैं यूज़. तो आई थिंक आप जब भी ट्राई करने जाओगे ये, तो ये चीज़ें इन चीज़ों पे ध्यान दो. देन वही चीज़ है व्हाट आई हैव रिटन हियर, कि मॉक्स के 2 पार्ट हैं, टेकिंग अ मॉक एंड एनालिसिस. बहुत लोग ये करते हैं, पहले तो होता है कि लोग मॉक ही बहुत लेट देते हैं, दैट इज़ वेरी रॉन्ग. इतना लेट मॉक दोगे उसमें से पता चला 10 में से 2 मॉक कर रहे हो एंड वो वेस्ट हो जाएगा. फिर उसके बाद होते हैं कि लोग मॉक तो ले लेते हैं बट दे डोंट एनालाइज. एनालिसिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई है ना कि ऐसे कर लो कुछ, मतलब ये ढूंढ लो तरीका, यहाँ पे ये चीज़ें कि इसमें से क्या करूँ क्या छोड़ूँ, इन क्वांट ऑल्सो कि DII रियलाइज्ड. एंड पजल्स में भी जैसे ऐसा होता है ना कि एवरी ईयर इट इज़ चेंजिंग, तो उससे फिर आइडिया लग जाता है कि ओके दिस ईयर दिस पजल मतलब इज कमिंग, इसका ये चल रहा है. इंग्लिश का इज बेसिकली फॉर प्रैक्टिस. तुम अगर तुम्हें लग रहा है कि इंग्लिश तुम्हारी अच्छी भी है तो यू जस्ट प्रैक्टिस. अगर खराब का है तो उसमें यार इंग्लिश का ऐसा सीन है कि यू विल हैव टू वर्क. इफ़ यू थिंक इट इज़ वीक तो यू विल हैव टू गिव सम एक्स्ट्रा एफर्ट इन इंग्लिश. स्टार्ट रीडिंग न्यूज़पेपर्स, थोड़ा उससे वोकैबुलरी बिल्ड करो, कॉम्प्रिहेंशन बिल्ड करो. एंड आई विल से दिस कि इंग्लिश का इंपॉर्टेंस इज़ अ लॉट. मतलब पीपल दे डोंट रियलाइज कि इंग्लिश कितना इंपॉर्टेंट है. अभी आपके पास टाइम कम है तो यू विल नीड सम शॉर्टकट्स, बट इफ आपके पास टाइम है ना इंग्लिश का, मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ काम आती है. इंग्लिश विल हेल्प यू इन इंग्लिश, ये तो है ही. क्वांट में क्या होता है, क्वांट में बहुत सारे बार ऐसा होता है कि दे जस्ट मेक इट डिफिकल्ट थ्रू इंग्लिश. इंग्लिश की लैंग्वेज से ही दे मेक द क्वेश्चन डिफिकल्ट. तो वो वहाँ पे एक चीज़ हो जाएगी. पजल्स वगैरह में ये है, जैसे ये हो गया इम्प्लिसिट कॉज इफेक्ट वाले, इंग्लिश का है. इफ द कमांड इज गुड यू कैन क्रूज थ्रू दिस क्वेश्चन जल्दी जल्दी. यू रीड एंड वो एनालिसिस भी वो चीज़ें आ जाती हैं आपको. तो ये यहाँ पे हेल्प हो जाता है. पजल्स में क्या है, पजल्स में बेसिकली देर आर 10 or 12 लाइन्स, वो भी इंग्लिश में दी हुई हैं, वो एनालाइज करनी है. तो अगर तुम्हारी इंग्लिश अच्छी होगी ना तो जल्दी जल्दी क्लिक हो जाएगा. तो दैट विल हेल्प. तो इंग्लिश का वहाँ हेल्प हो गया, यहाँ हेल्प हो गया, यहाँ पे हेल्प होना ही है. देन देर मेंस में तो एक पूरा पेपर ही है. तो इफ़ यू आर स्टार्टिंग अभी एंड यू हैव टाइम, तो आई विल से कि इंग्लिश पे प्लीज़ काफ़ी फोकस करो, बिकॉज इट कैन बी अ गेम चेंजर. यहाँ सब जगह हेल्प हो जाएगी. नाउ कमिंग टू फेज 2, तो फेज 2 में फर्स्ट वील टैकल ESI में देर आर 2 कॉम्पोनेंट्स, एक स्टैटिक एंड द अदर इज करंट. मोस्टली Nowadays they are asking current, around 70% current का ही होता है. तो but the thing is कि जो current है उसकी जो understanding की चीज़ें हैं, कुछ concepts हैं, you need to have sound static वाला part, the basics which is. तो मेरे हिसाब से तो instead of reading many books, बहुत मोटी मोटी books होती हैं,
the reference books they have given wo to aur hi matlab itni badi badi. So what I did was I did Mrunal sir ke videos. Ek to videos hoti hain you enjoy aur understanding hota hai, aise boring nahi hota. You don't feel like अरे दो दस बीस पेज पढ़ लिए जल्दी जल्दी यू कैन टैकल. एंड सर ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है वो चीज़ें हो जाती हैं. देन अगेन जैसे मैं बोल रहा हूँ कि क्वेश्चन एंड आंसर्स में ज़्यादा अच्छे से समझ आता है. सो वॉट आई डिड वॉज विजन आई एस का, दिस इज़ यू पी एस सी का जो सिविल सर्विसेज का देते हैं उसका जो इकोनॉमिक्स का एक होता है, मतलब उसमें भी उनका बेसिक एंड एडवांस लेवल होता है. तो बेसिक इज 1 to 7 पेपर्स का होता है, उसमें से एक पेपर होता है इकोनॉमिक्स का. तो उसका जो एक मॉक है ना उससे क्या होता है, देर आर अराउंड 100 क्वेश्चंस, उसमें से 20-25 क्वेश्चंस करंट के होते हैं, उसको हटा दो तो अराउंड जो 70 क्वेश्चंस होते हैं दे आर फॉर फ्रॉम बेसिक इको कॉन्सेप्ट्स. तो उसको करने से थोड़ी और क्लैरिटी आती है. दे ऑल्सो गिव एक्सप्लेनेशंस, तो उसको समझ के फिर थोड़ा और अंडरस्टैंडिंग अच्छी होती है. तो आई सजेस्ट कि ये करो, क्योंकि मैंने तो ये किया था, मुझे तो काफ़ी अंडरस्टैंडिंग ये मॉक्स वगैरह से आई ज़्यादा. तो बिकॉज यू नेवर रियलाइज, तुम पढ़ते रहते हो बट वेन यू सी दैट थिंग इन क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट तो वो अच्छे से आता है. फिर करेंट के लिए वॉट आई डिड वॉज विजन का प्रेलिम्स का आता है PT 365 एंड सेम इनसाइट्स ऑन आई एस का भी आता है, उनका भी देर इज देर प्रेलिम्स मटीरियल. उसमें सिर्फ तीन चीज़ों में फोकस करना है. एक हो गया उनका इकोनॉमिक का मॉड्यूल, द सेकेंड इज सोशल इशूज विच विल कवर स्कीम्स ऑल्सो एंड बाकी कुछ और रिलेटेड इशूज हैं जैसे मतलब फार्मर्स इशू हो गया, ये सारा जो ये कवर कर लेगा एस वाला पार्ट. देन गवर्नमेंट स्कीम्स तो पता ही है, इतनी सारी पूछ रहे हैं वो लोग. एंड सेम थिंग है विजन का करंट अफेयर्स इज ऑल्सो देयर. उसमें क्या होता है जो स्कीम्स वगैरह हैं वो थोड़ी सी डिटेल में दे गिव दैट थिंग इन अ लिटिल बिट ऑफ डिटेल. तो जैसे इस बार के क्वेश्चन बहुत सारे ऐसे डिटेल में थे कि वो हाउ मेनी डेज था किसी में, देयर वाज सम पर्टिकुलर नंबर. तो वो अगर इसमें प्रीलिम्स वाले मॉड्यूल में नहीं कवर हुआ है तो मोस्टली इसमें हो जाता है, तो यू कैन डू दैट. देन बजट, एक स्टैटिक पार्ट में ये सारी चीज़ें पूछते हैं वो बजट में, स्कीम्स में एलोकेशन वगैरह. जैसे आई थिंक दिस टाइम दे आस्क फॉर ऑपरेशन ग्रीन्स में कितना था, 500 करोड़ वगैरह था कुछ. तो उसके लिए ये बजट समरी बहुत काम की आती है. बजट समरी इज ऑफ अराउंड 18-20 पेजेस की होती है. यू जस्ट रीड इट वंस एंड उसमें से ये जो जो है एलोकेशंस यू मेक अ नोट. 5-6 पेजेस में सारे नोट्स हो जाएंगे. तो एक ये हो गया. बाकी और क्या फोकस एरिया होता है इसमें, इसमें वो होता है लाइक वो इंटरनेशनल बॉडीज आर देयर, उनके बारे में कुछ पूछ लिया उन्होंने तो उसके लिए नेट से पढ़ लो जो जो मेजर बॉडीज हैं. देन द पब्लिकेशंस विच दे आर पब्लिशिंग, वर्ल्ड बैंक की होंगी कुछ, IMF की होंगी, उसको एक पेज पर अलग से लिख लो तो वो एक चीज़ कवर हो जाएगा. देन नेक्स्ट, अच्छा एक चीज़ जो मैंने नहीं लिखी है वो SECC का है एंड अपना सेंसस का, इसके भी जो डेटा है देर आर मैनी वीडियोज़ अवेलेबल, वो कर लो या तो कहीं से किसी ने ऑलरेडी नोट्स बनाए हुए हैं तो उससे कहीं से बना लो. एंड इसके कुछ डेटा पॉइंट्स हैं, देर आर 1 or 2 क्वेश्चन, तो पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है. आई मोस्टली कवर्ड कि कहीं से कुछ मुझे वीडियो से मिल जाए क्योंकि वो बहुत जल्दी हो जाता है. तो ये हो गया. एंड इसके बाद जो था मेरा अगेन मेन चीज़ थी मॉक्स पे. मैंने ये 20 मॉक किए हैं, 10 ऑलिव बोर्ड के थे, 10 सर वाले अनुज जिंदल के. तो इसमें देखो ऑलरेडी 65 क्वेश्चन, तो आई हैड ऑलरेडी डन 1300 क्वेश्चन अलग से. तो इसमें भी काफ़ी कुछ गेन किया जो यहाँ पे लेट्स से मिस हो रहा था. बिकॉज द थिंग इज जो ऑलिव बोर्ड है, अनुज जिंदल सर हैं, बाकी आप कोई और मॉक्स लेते हो, दे आर इन दिस फील्ड, दे नो वॉट इज रेलिवेंट. तो ये चीज़ तो मिस ही नहीं करनी चाहिए बिकॉज वो क्वेश्चन उसी हिसाब से बना रहे हैं. मे बी यू माइट मिस आउट, तुम हर चीज़ तो पढ़ भी नहीं रहे हो, तो ऐसा हो सकता है दे आर स्टार्टिंग सो मैनी थिंग्स, इतनी सारी रिपोर्ट्स पढ़ रहे हैं, दे माइट बी प्रिपेयरिंग क्वेश्चन फ्रॉम दैट. तो यहाँ से भी बहुत हेल्प मिलती है. तो आई से कि मॉक्स तो प्लीज़ मतलब करो ही, और कुछ है ही नहीं ऑप्शन. देन FM में, FM का क्या है कि लाइक लास्ट ईयर आई वॉज नॉट श्योर कि मेरा प्रीलिम्स भी क्लियर होगा कि नहीं. तो जस्ट मेरा प्रीलिम्स क्लियर हुआ, एक हफ्ता वेस्ट हो गया, आई हैड अराउंड 2-3 वीक्स थे. तो उसमें मैंने क्या किया, सिर्फ मेरे पास कुछ था नहीं, तो ऑलिव बोर्ड का एक बेसिक सा मटीरियल है, उनके मॉक टेस्ट के साथ ही मिलता है, तो आई जस्ट डिड दैट, उसी से किया. बाकी थोड़ा नेट से अपने नोट्स बनाए एंड
द बेस्ट थिंग इज कि जब तुम वो पढ़ रहे हो फॉर प्रीलिम्स योर स्टार्टिंग जनरल अवेयरनेस ना, तो वो काफ़ी कुछ इसका भी कवर कर देती है, इसका भी कवर कर देती है, ऑलमोस्ट इसके भी 20-30% तो आ ही जाता है करंट अफेयर्स का ही. तो उसको मिला के और इसका बेसिक करके आई कुड मैनेज 58-59 मार्क्स आ गए थे, बाकी बिना कुछ किए भी. तो मेन चीज़ है कि इसमें क्योंकि क्या होता है, तो एफएम में क्या होता है, पहले मतलब मुझे ऐसा लगता था कि नाउ आई एम कम्पीटिंग विद ये पीपल हु आर फ्रॉम आईआईएम्स और ये सारे, तो क्या कर पाएंगे हम कि नहीं कर पाएंगे. तो अगेन जो मैंने बोला था ना कि नो योर एनिमी, तो उसमें आई वेंट आई सॉ द सिलेबस एंड आई सॉ द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स. देन आई रियलाइज कि ठीक है यार, ये तो ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन पूछ ही नहीं रहे मैनेजमेंट से, डेफिनेशन बेस्ड है या हु हैज गिवन दिस थियोरी, और कुछ थोड़े से कॉम्प्लिकेट कर देते हैं बट दे आर अगेन बेस्ड ऑन डेफिनेशंस. तो वो चीज़ तो हम भी कर सकते हैं. तो फिर इस साल मैंने क्या किया, मनीष सर हार्डवर्किंग ह्यूमन चैनल है उनका, उन्होंने एक बताया था फाइनेंस के दर सम 100 odd वीडियोज, तो मैंने पहले वो देख लिए एक साल. देन फिर मैंने ये सब्सक्राइब किया इस साल सर का कोर्स, बिकॉज अब ऐसा था कि मेरा बहुत रैंडम हो रहा था FNM में, तो उसमें भी इसमें से मैनेजमेंट पार्ट कवर हो गया, फाइनेंस की कुछ थ्योरी कवर हो गई, न्यूमेरिकल्स लास्ट ईयर न्यूमेरिकल्स इतने सारे आए थे एंड आई कुडंट सॉल्व ओनली. तो देन मैं सोचा कि अभी टाइम भी कम है, तो देन इट वॉज अ डिसीजन कि जहाँ पे मुझे एक साथ मटीरियल मिल जाए. तो आई ज्वाइन सर का क्लास एंड उसमें से आई वॉच ऑल द वीडियोज, जल्दी जल्दी जो आता था वो रिविजन हो गया, जो नहीं आता था आई कॉन्सेंट्रेटेड ऑन दैट. द मेजर थिंग इज कि इससे क्या होता है ना, यू हैव दैट कॉन्फिडेंस ऑफ कवरिंग द सिलेबस. ऐसा नहीं होगा कि 10-15 डेज बिफोर द एग्जाम यू फील लाइक यार मेरा ये भी बचा हुआ है, ये तो मैंने कवर ही नहीं किया, उसकी वो टेंशन नहीं रहती. तो मेन चीज जो मुझे थी ये करके, इट वॉज कि आई हैड दैट पीस ऑफ माइंड कि आई हैव कवर्ड एवरीथिंग जितना हो सकता था जो है, बाकी तो फिर अब कुछ और आ गया तो फिर कर ही क्या सकते हैं. एंड ये इंटरनेट तो है ही, इन्वेस्टोपीडिया हो गई, बाकी नॉर्मल कुछ टॉपिक समझ नहीं आ रहा है यू कैन गूगल, PPTs मिल जाती हैं कुछ मैनेजमेंट की, वो सारी देख लो. एंड अगेन मॉक्स. तो अभी जो मैंने किया है आई ट्राई टू एक्सप्लेन दैट. ऐसे में व्हाट आई डिड वाज कि ऐसे है RBI का है, RBI इज अ बॉडी विच इज इन टू मेकिंग पॉलिसीज फॉर ऑल द सेक्टर्स ऑफ द सोसाइटी, सारे एंगल्स देखते हैं. तो देन आई थॉट कि अगर ऐसे लिखना है तो उसमें सारे अलग अलग एंगल्स लिख दो, जैसे UPI का था, बेनिफिट से रिलेटेड था समथिंग. सो आई इंक्लूडेड ऑल द स्टेक होल्डर्स, पीपल द गवर्नमेंट द बैंक, सबके पॉइंट्स लिख दिए. एंड 300 words का ही होता है, ज़्यादा लिखना भी नहीं होता, तो वैसे करके लिखा था मैंने. तो बेसिक आइडिया था कि डिफरेंट व्यू पॉइंट्स अगर लिख दो, तो मेरा तो वही अंडरस्टैंडिंग थी. प्रेसी में माई थिंग वॉज कि एक बार पढ़ लो पूरा, अंडरस्टैंड इट एंड डोंट गो बाय कि जो लिखा है उनको रेप्लिकेट ही करना है या क्या. एंड कुछ कुछ चीज़ें बहुत सारे एग्जाम्पल्स देते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि एग्जाम्पल्स लिखने चाहिए दोबारा से, जो हम प्रेसी भी लिख रहे हैं, ऐसा लगता है कि बहुत इम्पैक्टफुल हैं एग्जाम्पल्स. बट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि प्रेसी में यू आर कंप्रेसिंग इट एंड यू हैव टू पोर्ट्रे कि उसका मीट क्या था, अंडरस्टैंडिंग आनी चाहिए जो कोर आइडिया है. सो इन प्रेसी आई डिड वाज आई अंडरस्टूड द होल थिंग एंड देन आई रोट इट इन माय ओन वर्ड्स. इसमें ये ध्यान नहीं दिया कि उसका पैराग्राफ वन में जो चीज़ है मेरे अगर टू में आ रहा है या थ्री में आ रही है वो अंडरस्टैंडिंग, उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं था. मुझे था कि एक फ्लो चाहिए, एक मेजर जो थीम पकड़ के. तो दैट इज वॉट आई डिड इन प्रेसी. रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में तो बड़ा सिंपल सा था, नॉर्मल इंग्लिश कंसेप्ट जो बचपन से करते आ रहे हैं कि RC आया है तो पैसेज से उठा के लिख दो टाइप. तो उसमें इस बार का तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, इन द सेंस कि देयर वर क्वेश्चंस जिसके आंसर ऐसे लग रहे थे कि इसका भी यही आंसर है, उसका भी वही आंसर है. तो उसमें से देन देख लो कि कौन से पैराग्राफ में पहले वो चीज़ थी, तो उसको जस्ट पैराफ्रेज, डोंट जस्ट पिक लाइन टू लाइन कि वहीं से उठा के सेम लिख दिया, उसको अपने वर्ड्स में लिख दो, थोड़े सिनोनिम्स यूज कर लो, और कुछ लग रहा है तो एक सिंपल सेंटेंस लिख लो, ज़्यादा इम्प्लाई मत करने की कोशिश करो चीज़ें. इफ से कि किसी गवर्नमेंट से रिलेटेड कुछ है, कुछ सोशल इश्यूज पे तुम्हें स्कीम्स पता है, तो तुम वो सब लिखना मत, मतलब आई से कि मत लिखो, बिकॉज RC में आई थिंक ये थोड़ा सा इंग्लिश टाइप वाला टेस्ट हो गया. सो दैट इज इट.